अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सलातो वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मैं मोहम्मद राशिद चिश्ती आपकी बारगाह में एक अजीम व शान तोहफ़ा लेकर हाजिर हुआ हूँ। बाज़ लोगों के घरों में देखा जाता है कि पूरा घर का घर बीमार रहता है। कहीं बच्चा बीमार है, कहीं बच्ची बीमार है, कहीं उसका भाई बीमार है, कहीं बेटा बीमार है, कहीं बीवी बीमार है, कहीं शौहर बीमार है। ये अक्सर सालों साल चलता है। कारोबार चलता है, धीरे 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 कारोबार ख़त्म होने लगता है ना। नौकरी करता है, धीरे धीरे वो भी ख़त्म हो जाती है। इतनी ज़्यादा परेशानियां घेर लेती हैं कि घर बेचने पर मजबूर हो जाते हैं। किसी के घर में आवाज़ आती है, किसी के घर में घुंघरू की आवाज़ आती है, किसी के घर में चलने की आवाज़ आती है। ये सारी बलाओं जिन्नातों के वजह से होता है। जिस घर में जिन्नात कब्ज़ा कर लेते हैं उस घर में ये सारी अलामतें पाई जाती हैं। तो नाज़रीन के लिए बताना मैं ये चाहता हूँ कि बहुत से लोग तो हज़ारों रुपए खर्च कर देते हैं पर आराम नहीं मिलता है। ऐसे लोगों के लिए मैं अजीम शान अमल लेकर आया हूँ। उनके लिए अमल ये है कि 5 वक्त की नमाज अपने घर पे पढ़ें। नमाज पढ़ने के बाद एक जानिब खड़े होकर ऐसी जगह खड़े हों जहाँ पे पूरे मकान में आवाज़ घूमे। इशा की नमाज के बाद या मगरिब की नमाज के बाद 7 मरतबा अपने घर में अज़ान दें रोज़ाना। 7 मरतबा अज़ान देने के बाद इंशाअल्लाह मैं आपको एक नक्श बताऊंगा, हमारी स्क्रीन पर मौजूद होगा। वो नक्श लिख कर आप अपने घर में टांग दें, एक दबा दें। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के करम से न तो कभी आवाज़ें आएंगी, न तो कोई डराएगा, न तो कभी चलने की आवाज़ आएगी। जो बीमार हैं जो लोग, धीरे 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 इंशाअल्लाह सेहतयाब हो जाएंगे। कारोबार में जो रुकावटें हो गई हैं इंशाअल्लाह वो भी ख़त्म हो जाएंगी। और आपके घर में शैतानों ने कब्ज़ा किया है, बलाओं ने डेरा डाला है, तो अल्हम्दुलिल्लाह अज़ान और तावीज़ की बरकत से दोनों चीज़ें कुछ दिनों के बाद इंशाअल्लाह ख़त्म हो जाएंगी। आप खुशहाल रहेंगे, प्यार मोहब्बत रहेंगे घरों में, दुकान में खूब तरक्की होगी, रोज़गार भी इंशाअल्लाह बेपनाह बढ़ना शुरू हो जाएगा। इंशाअल्लाह इस वीडियो अच्छी लगे तो इंशाअल्लाह आप लाइक करें, सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाएं ताकि जो भी नई वीडियो हो वो आप तक पहुँचे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।